most swiftest of all. मेरा घोड़ा सब घोड़ों में तेज घोड़ा है. My horse is the swiftest of all. Double superlative is wrong. Double superlative is wrong. Number 3. Either you or I in the wrong. Either you or I am in the wrong. जब either are से दो सब्जेक्ट के लिए हेल्प वर्ड दूसरे के मुताबिक आएगा यानी I के मुताबिक am आएगा. Number 4. He left by 4:30 o'clock train. He left 4:30 train. You got the he left by 4:30 train. Yeah, he left by 4 o'clock train. 4 बजे पूरा टाइम हो तो o'clock आएगा वरना पूरा टाइम ना हो तो भी 4:30 टाइप कर दे. Number 5. Unless you do not walk fast, you cannot catch the train. जब तक तुम तेज नहीं चलोगे तुम गाड़ी को नहीं पकड़ सकते. Unless you walk fast, you cannot catch the train. Unless का मतलब जब तक ना, इसमें ना not कैसे मौजूद है तो not नहीं लगाएंगे. Number 6. My all friends will help me. मेरे सारे दोस्त मेरी मदद करेंगे. All my friends will help me. आमतौर पर all और both किसी शुरू में आते हैं. Number 7. He has left half an hour ago. He left half an hour ago. इस वीडियो में ago आ जाए, yesterday आ जाए, last day आ जाए, उसमें past इंडेफिनिट करते हैं यानी सभी फॉर्म सॉल्व करते हैं. Number 8. I, he and you will go to Lahore. मैं वो और तुम लाहौर जाएंगे. अच्छा काम हो तो तरतीब होगी you, he and I will go to Lahore. अगर ट्रबल काम हो तो फिर हम तरतीब चेंज करेंगे I, he and you. अगर अच्छा काम हो तो फिर क्या करेंगे you दूसरे से शुरू करेंगे you, he and I will go to Lahore. Number 9. 2 and 2 makes 4. गलत. 2 and 2 make 4 क्योंकि he, she, it ये नेम ये सिंगुलर के साथ ऐसे ही आता है. यहाँ तो ये 2 और फिर 2 ये सिंगुलर तो नहीं रहा ना तो इसलिए यहाँ पर एस नहीं आएगा ये प्लूरल है. Number 10. करीम मैरिड विद सलमा. करीम ने सलमा के साथ शादी की. करीम मैरिड सलमा. लव, ब्रीच, मैरी, अटैक, रिजेंबल, डिस्कस इनके बाद कोई प्रपोजिशन नहीं आती. थैंक यू. अल्लाह हाफिज.